दोस्तों ये सैमसंग का फ्रीज़र है जो फ्रीज़र और डीप फ्रीज़र दोनों बन जाता है। टेम्परेचर इसे कैसे सेट करने का और कैसे इसको यूज़ करने का फटाफट आपको बताता हूँ। अभी इसको अगर अपने को चेंज करने का फ्रीज़र ऊपर वाले ये ढक्कन को, ये ऊपर वाला ढक्कन है, इसको आपको अगर चेंज करने का है, इसको भी फ्रिज बनाने का है, तो आपको जो अभी ऑलरेडी फ्रिज बना हुआ है जो ऊपर वाला हिस्सा, तो आप देखिए अगर इसको मैं चेंज कर देता हूँ तो ये अब ये दूसरे ऊपर वाला हिस्से का 19 टेम्परेचर होगा, -19, ये अभी फ्रीज़र का काम करेगा। और अगर मेरे को अभी इसको वापस मेरे को सभी पूरी फ्रिज को मेरे को फ्रिज बनाने का है, तो इसको लॉन्ग प्रेस करूँगा तो इनका टेम्परेचर दोनों का अभी ऊपर वाले हिस्से का और नीचे वाले हिस्से का दोनों का टेम्परेचर सेम हो जाएगा 3 डिग्री। और इसको आप चेंज कर सकते हो जैसे 2, 1, 3 जितना आपको चाहिए। और उसके बाद अगर वापस आपको अभी इसको इन फीचर को कैसे यूज़ करने का, जैसे ये पावर फ्रीज़र और पावर कूल, इसको कैसे यूज़ करने का, तो पहले हम ऊपर वाले को फ्रीज़र बनाएंगे। अभी इसको अगर अब हमको अभी पावर फ्रीज करने का है, तो उसको 3 सेकंड दबा के रखने का, 3 सेकंड। तो अभी ऊपर का निशान आ गया, ये ऊपर वाला, तो इससे मालूम पड़ जाता है कि ये अभी पावर फ्रीज बन गया। अभी 3 बार प्रेस करेंगे तो ये अभी नॉर्मल में आ गया। अभी इसको नीचे वाले हिस्से का, जो नीचे का हिस्सा है, इस हिस्से को हमको अभी पावर कूल करने का है और ज़्यादा कूल करने का है, तो उसको 3 सेकंड दबा के रखो तो ये निशान आ गया। तो ये अभी नीचे वाला हिस्सा जो है वो आपका पावर कूल हो गया। नॉर्मल में आने के लिए आपको 3 सेकंड दबा के रखने का, 3 सेकंड, तो नॉर्मल में आ गया। अभी हमारा फ्रिज का ऊपर का टेम्परेचर, जो ऊपर वाले बॉक्स का टेम्परेचर, ये वाले बॉक्स का टेम्परेचर है ऊपर वाले का, इसका -19, नीचे वाले का 3। और इसको अभी चेंज करने का, तो इसको दबा के हम लोग अभी दोनों फ्रिज का काम करेगा, दोनों का टेम्परेचर 3 रहेगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।